अगर कुत्तों का भी एक टीवी चैनल होता तो उसमें सीरियल्स के नाम कैसे होते? कुछ इस तरह नाम होते। नंबर 1, यहाँ मैं घर घर भौंकी। नंबर 2, काट खाना साथिया। नंबर 3, अगले जन्म मोहे पिल्ला ही कीजो। नंबर 4, मैं डॉगी तेरे आंगन की। नंबर 5, ये कुत्ता क्या कहलाता है। नंबर 6, इस कुकुर को क्या नाम दूं। नंबर 7, बड़े कुत्ते लगते हैं। नंबर 8, डांस कुकुरिया डांस। नंबर 9, पवित्र पिलिया। नंबर 10, भौंक के आजा।